जय हिंद दोस्तों। आज हम द हिंदू में जिस आर्टिकल को कंप्लीट करने वाले हैं वो है इंडिया में जो टीबी का बर्डन काफ़ी बढ़ रहा है ना, उसके बारे में। टीबी मतलब कि ट्यूबरक्लोसिस जो एक बीमारी होती है, वो काफ़ी डेडली बीमारी होती है। तो उसके बारे में पूरा आर्टिकल आया है। और ये आर्टिकल आया क्यों है? क्योंकि WTO की भी टीबी की रिपोर्ट आई है। उसमें इंडिया के बारे में कुछ फाइंडिंग्स है जो कि काफ़ी सीरियस है, वो बताई गई है। हम उसको आगे आगे कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं कि इसका कंटेक्स्ट क्या है। कंटेक्स्ट से पहले देखते हैं कि टीबी एक्चुअली में होती क्या है। टीबी दुनिया की सबसे डेडली और इन्फेक्शियस डिसीज़ है। डेडली क्यों है? क्योंकि अगर टीबी लग जाती है ना, तो जैसे कोरोना वायरस था, ठीक है ना, कोरोना वायरस का जो डेथ रेट था ना, वो करीबन था 2 से लेके 5% तक। मतलब कि अगर 100 जनों को कोरोना हुआ था ना, तब 2 जने मरे थे। लेकिन टीबी का रेट बहुत ज़्यादा है। अगर 100 जनों को टीबी होती है ना, उनमें से 12 जने मर जाते हैं। इसलिए इसको काफ़ी डेडली कहा जाता है। इन्फेक्शियस क्यों होता है? क्योंकि ये फैल जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास में कोई टीबी का मरीज है ना, तो आपको भी टीबी होने का काफ़ी चांसेस बढ़ जाते हैं। और अगर हम ग्लोबल नंबर देखेंगे यहाँ पे, तो करीबन 1 करोड़ लोगों को भी टीबी है इस समय पे। जिस और 2024 में बात करें तो, और 2024 में 12 लाख जने मर गए। करीबन 1 करोड़ जनों को टीबी थी, उनमें से 12 लाख जने मर चुके हैं। कहने के बदले यहाँ पे 12% का डेथ रेट है, ठीक है ना। और ये सबसे ज़्यादा डेथ रेट है टीबी का, इसलिए काफ़ी डेडली मानी जाती है, ठीक है। हम ग्लोबल का टीबी का बर्डन देखते हैं यहाँ पे। अगर दुनिया में 87% जो टीबी के केसेस हैं ना, वो सिर्फ 30 कंट्री से आ रहे हैं। मतलब कि अगर दुनिया में करीबन 200 प्लस कंट्रीज़ है इस समय पे, उनमें से 87%, करीबन 90% केस सिर्फ 30 कंट्री से आते हैं। उसमें भी जो भी टॉप पे चल रहा है ना, वो इंडिया है। मतलब कि दुनिया के 1/4 जितने भी केस है, वो सारे के सारे इंडिया से ही आते हैं। मतलब कि इंडिया में सबसे ज़्यादा टीबी इस समय पे फैल रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या नंबर आता है? इंडोनेशिया, फिलीपींस। ये 3 याद कर लेंगे, इनफ हो जाएगा। इंडिया का हम टीबी का स्कोर कार्ड देखते हैं कि इंडिया में क्या क्या चल रहा है इस समय पे। अगर हम ट्रेंड को देखें 2015 से 2024 की जो स्टडी हुई थी, उसमें देखा जाए तो यहाँ पे टीबी के जो मरीज़ थे वो गिरे हैं। कैसे? पहले अगर 1 लाख लोगों में 237 जनों को टीबी होता था, तो अब वो करीबन 187 लोगों को टीबी होता है। मतलब कि 21% इस समय टीबी के जो नंबर है वो गिरे हैं, ठीक है ना, 2015 से लेकर 2024 की बात करें तो। और दुनिया के कंपेरिजन में ये सबसे अच्छा इंप्रूवमेंट दिखाया गया कि यहाँ पे केसेस अब गिरे हैं इंडिया में, ठीक है। और ट्रीटमेंट का जो कवरेज है वो 92% है, ठीक है। मतलब कि इंडिया का जितना भी मैप अगर हम बनाएंगे, उसमें 92% जगह पे टीबी की जो टैबलेट्स वगैरह है, जो ड्रग्स वगैरह है, जो वैक्सीन वगैरह, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। और ये वर्ल्ड का सबसे बेस्ट कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। बट हमें ये नहीं बोलना है कि इंडिया में अभी भी 1/4 पेशेंट, पूरी दुनिया के पेशेंट वो इंडिया में ही रहते हैं, ठीक है। बात करते हैं आगे, स्टेट्स की बात करते हैं यहाँ पे। तो सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे केसेस हैं वो है यूपी के अंदर में, फिर महाराष्ट्र में, फिर बिहार, ठीक है। सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रेट किस में? दिल्ली में। हाईएस्ट रेट और मोस्ट केसेस में, मतलब कि दिल्ली में सबसे तेज फैल रहा है आज भी। और सबसे ज़्यादा केसेस कहाँ मिलेंगे हमें? यूपी में। बात समझ में आ गई। बात करते हैं हम 2025 में। हमने एक टारगेट रखा था, इंडिया ने टारगेट रखा था कि 2025 में हम क्या करेंगे, 2025 एंड होगा तब तक हम टीबी फ्री नेशन बन जाएंगे। मतलब यहाँ पे एक भी टीबी का मरीज नहीं होगा। पर ऐसा तो नहीं हो रहा है। आज भी दुनिया की 1/4 जो टीबी के पेशेंट है वो इंडिया में ही पाए जाते हैं। मतलब कि हमने इस टारगेट को मिस कर दिया। ऐसा रीज़न, मतलब ऐसा क्यों हुआ? सबसे पहला इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है टीबी का, वो होता है कि ड्रग रेजिस्टेंस टीबी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ये ड्रग रेजिस्टेंस क्या होता है वो मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। इंडिया में क्या है ना, टीबी को ख़त्म करने के लिए डॉट्स का एक कैंपेन होता है। मतलब कि इंसान को, जैसे कि किसी को टीबी हो गया, ठीक है ना, तो उसको 90 दिन तक क्या करना पड़ता है? टैबलेट्स लेनी पड़ती, और हर दिन लेनी पड़ती। उसमें मॉर्निंग में एक टैबलेट होती है, आफ्टरनून में, दिन में एक टैबलेट होती है, और एक इवनिंग में 3 टैबलेट्स होती है। और 90 दिन तक आपको टैबलेट लेना पड़ता है। अगर किसी व्यक्ति ने 70 दिन तक टैबलेट लिया है और फिर वो इरिटेट हो गया है कि यार मैं रोज़ाना टैबलेट लेता हूँ और फिर भी मैं ठीक तो हो नहीं रहा हूँ। गवर्नमेंट कहती है 90 दिन तक लोगे तो टीबी ठीक हो जाएगी। लेकिन किसने 70 दिन तक लिया है और वो इरिटेट हो गया है कि मेरे तो टीबी ठीक ही नहीं हो रहा, तो इसने अब क्या करेगा, ये टी डॉट्स के जो टैबलेट्स आते हैं उसको लेना बंद कर देगा, ठीक है। देखो इसके अंदर जो टीबी का जो जो बैक्टीरिया था ना, टीबी का जो बैक्टीरिया था, अब क्या है ना, उसको वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। स्ट्रॉन्ग क्यों हो जाएगा? अगर मानते हैं कि जो डॉट्स की जो टैबलेट थी ना, ये एक तरह की पुलिस थी, और जो टीबी का जो बैक्टीरिया था वो एक तरह का क्रिमिनल था। तो क्रिमिनल को पता लग चुका है कि पुलिस कहाँ से गोली मारती, तो वो डॉच करना सीख गया। तो और इसने 70 दिन तक प्रैक्टिस की है।
अगर 90 दिन तक लगातार गोलियाँ चलाते तो वो टीबी का मर जाता जो बैक्टीरिया था। लेकिन 70 दिन तक हमने टैबलेट ली, तो 70 दिन तक क्या हुआ कि जो क्रिमिनल था ना वो समझ चुका है कि पुलिस कहाँ-कहाँ से गोलियाँ चला रही है, तो वो बचना सीख चुका है। मेरी बात कंपैरिज़न समझ में आ रहा है ना? ये समझना बहुत मुश्किल होता है पर मेरे को लगता है कि इसे समझ में आ जाएगा। तो जो क्रिमिनल था उसको समझ में आ गया कि पुलिस कहाँ से गोली चलाती है, कैसे बचना है, किधर झुकना है वगैरह, उसको डॉज करना आ गया। तो अब क्या है ना, जो टीबी का जो बैक्टीरिया था ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गया। इट मीन्स कि अब जो डॉट्स की गोलियाँ ना ये सारी की सारी फेल हो जाएगी। अब 90 दिन का चाहे वो वापस कोर्स भी लेगा ना, तो जो बैक्टीरिया है वो मरेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो डॉज करना सीख चुका है। इट मीन्स कि अब हमें ना क्या करना पड़ेगा, अब हमें और ज़्यादा हाई लेवल की टैबलेट्स लेनी पड़ेगी, ज़्यादा एमजी की टैबलेट्स लेनी पड़ेगी, मतलब कि हमें हाई डोज़ वाली गोलियाँ लेनी पड़ेगी। और हाई डोज़ की अब 90 दिन की गोलियाँ नहीं चलेगी, अब चलेगी 100 दिन डेज़ की गोलियाँ चलेगी। आपको डोसेज़ भी हाई होंगे और हमारे डेज़ भी हाई होंगे, तब जाके वो टीबी का जो बैक्टीरिया है वो मरेगा, अदरवाइज़ आपको टीबी हमेशा के लिए हो जाएगी और लास्ट में फर्टिलिटी होती है। ये कारण है कि बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी होती है, इसलिए इसमें 12% का करीबन डेथ रेट है और कोरोना कितना था, 2 से लेके 5% का ही था। ठीक है। तो ड्रग रेजिस्टेंस टीबी हो जाती है। ऐसा बैक्टीरिया जिसको ड्रग भी नहीं मार पा रहा, ड्रग मतलब कि मेडिसिन भी नहीं मार पा रही, ऐसी टीबी बन जाती है। और क्यों बनती है? क्योंकि हम बीच में ही टैबलेट लेना छोड़ देते हैं। ये सबसे बड़ा कारण होता है टीबी का बढ़ने का। सेकंड क्या होगा, हमारा जो रूरल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी वीक है। सही बात है भाई, गाँव में बहुत ज़्यादा टीबी होती है, लेकिन गाँव में हॉस्पिटल अच्छे ही नहीं होते, वहाँ पे डॉट्स की मेडिसिन वगैरह अवेलेबल ही नहीं है। सेकंड, न्यूट्रिशन काफ़ी इशू है। सही बात है, चूँकि हम इतने गरीब है कि हम अच्छा भोजन ले ही नहीं पाते, तो हम टीबी के जल्दी शिकार बन जाते हैं। हमारा इम्यूनिटी सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। सबसे बड़ा फैक्टर एक और क्या होता है, स्टिग्मा, शर्म। अगर किसी को टीबी हो जाती है ना, तो उसको शर्म आती है कि वो मोहल्ले में किसको बताए या फिर डॉक्टर के पास जाए, तो वो लास्ट में अल्टीमेटली मर ही जाता है। हमारे यहाँ पे लैब टेस्टिंग बहुत कम है। सही बात है, गाँव में तो लैब्स वगैरह इवन अवेलेबल भी नहीं है, और शहरों में या फिर टाउन्स में है, लेकिन वहाँ पे भी महंगी इतनी होती है कि गरीब व्यक्ति उसको टेस्ट करवाता ही नहीं है। बाद में ड्रग स्टॉक आउट्स हो जाते हैं, मतलब कि मेडिसिन ही नहीं होती कई जगह तो। ठीक है। ट्रेंड स्टाफ की कमी है, मतलब कि ये सारे कारण हैं जिसकी वजह से इंडिया 2025 में टीबी मुक्त नहीं हो पाए हैं, और ये हमारा टारगेट था 2025 का। ठीक है। पर इंडिया क्या क्या स्टेप्स उठा रहा है वो हम देखते हैं। एक तो इसने लैब के ऊपर टेस्ट अपने स्टेप्स उठाए, अपनी हेल्थ केयर को डिसेंट्रलाइज किया है, और न्यूट्रिशन पे भी वर्क किया है। तीनों स्टेज पे ये वर्क कर रहा है इंडिया। हम एक एक करके देखते हैं। लैब्स के लिए बात करें तो अगर इंडिया का जो बिगेस्ट टीबी डिटेंशन नेटवर्क है, मतलब कि सबसे ज़्यादा लैब्स कहाँ पे है? वो इंडिया में है। और करीबन हमारे यहाँ पे कितनी मशीन से जो टीबी को टेस्ट करती है, करीबन वो 10,000 के आसपास है। ठीक है। और करीबन 107 एडवांस ड्रग टेस्टिंग लैब्स है, मतलब कि हमारे पास में करीबन में 100+ ऐसी लैब्स है जो कि बहुत एडवांस है, जो टीबी को बहुत इजीली डिटेक्ट कर सकती है। लेकिन देखो, इंडिया इतनी बड़ी कंट्री थी, यहाँ पे सिर्फ 107 ही एडवांस लैब है। ठीक है। यहाँ पे एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चेस्ट एक्सरे है। ये इस तरह का एक्सरे होता है ना, मतलब यहाँ पे पेशेंट जाता है तो जो एक्सरे मशीन होती है ना वो सीधा डिटेक्ट कर लेती है कि हाँ इसको टीबी है या नहीं है। और टीबी भी इसको कौन सी वाली है, क्या इसको टीबी ऐसी है जो कि ड्रग रजिस्टर हो चुकी है या फिर नॉर्मल वाली है। ठीक है। और ये कितनी मशीन इंडिया में? करीबन ये 500 मशीन है और 1500 और आने वाली। ठीक है, करीबन 2000 मशीनें ये हो जाएगी। डिसेंट्रलाइज केयर पे इंडिया वर्क कर रहा है। डिसेंट्रलाइज मतलब कि अब करीबन 2.25 लाख आयुष्मान आरोग्य मंदिर। इसका मतलब क्या होता है? प्राइमरी हेल्थ केयर। प्राइमरी हेल्थ केयर का मतलब क्या होता है? देखो, आपके मोहल्ले में कोई छोटा मोटा जो अर्बन सिटी में रहते हैं ना, उनके लिए है ये चीज़, रूरल वालों को समझ में नहीं आएगी। अर्बन सिटी में क्या होता है ना, आपके मोहल्ले में एक छोटा सा हॉस्पिटल होता है जिसमें 1 या 2 कमरे होते हैं जहाँ पे डॉक्टर साहब बैठते हैं। ये वो वाले जो होते हैं, ठीक है ना? उसका नाम बदल के अब क्या कर दिया गया है? आयुष्मान आरोग्य मंदिर किया है। करीबन 2.25 लाख आयुष्मान आरोग्य मंदिर है जो कि टीबी का ट्रीटमेंट वगैरह कराते हैं। ठीक है ना? पहले क्या किया इन्होंने? लैब्स को बढ़ाए हैं। सेकेंड, आयुष्मान मंदिर में टीबी की मेडिसिन को दिया है। थर्ड क्या किया है? न्यूट्रिशन पर भी वर्क किया है। एक निक्षय पोषण योजना होती है जिसमें पहले 500 रुपये मिलते थे, अब करीबन 1000 रुपये मिलते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। अगर किसी को टीबी हो जाती है ना, तो क्या होता है ना कि अब उसको पहले 500 रुपये मिलते थे ताकि वो एग वगैरह लेके आ सके, अंडे वगैरह खा सके, मिल्क वगैरह पी सके, ताकि इम्यूनिटी बढ़े। पहले वो 500 थे, अब वो 1000 रुपये कर दिए। मतलब न्यूट्रिशन पे भी वर्क कर रहे हैं हम डायरेक्ट पैसा भेज के। सेकेंड, आशा वर्कर को हम ट्रेन कर रहे हैं ताकि अगर किसी को टीबी होती है तो आशा वर्कर ही डिटेक्ट कर सके कि हाँ इसको टीबी हो चुकी है, इसको हॉस्पिटल भेजना चाहिए। ठीक है। हम ग्लोबली टीबी की सिचुएशन को देखते हैं कि ग्लोबली क्या चल रहा है यहाँ पे। टीबी का जो इंसिडेंस है, मतलब कि टीबी जो बढ़ कितनी दुनिया में टीबी हो रही है ना, वो डिक्लाइन हो रही है यहाँ पे, और वो 2% से गिर रही है ग्लोबली बात करें तो। ठीक है ना? और डेथ है वो भी डिक्लाइन हो रही है, करीबन 3% से गिर रही है। ठीक है। ऐसा क्यों गिर रही है? क्योंकि अब हमारे पास में लैब्स वगैरह और ट्रीटमेंट्स काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, इसलिए हमारी डेथ भी गिर रही है, और टीबी के इंसिडेंट्स मतलब टीबी के मरीज भी अब उनके नंबर गिन रहे हैं। ठीक है।
और पर इशू क्या है ना, फंडिंग का इशू है। सही बात है। अभी तक करीबन $6 बिलियन अवेलेबल है टीबी के इलाज के लिए, उसकी मेडिसिन के लिए, ड्रग और उसके रिसर्च डेवलपमेंट के लिए। और कितने नीडेड था, करीबन ये 22 मिलियन चाहिए थे, लेकिन फंडिंग की बहुत ज़्यादा कमी है यहाँ पे। ठीक है, क्या नए कोई टूल्स आ रहे हैं, मतलब कि क्या नए और इसमें रिसर्च डेवलपमेंट हो रही है? क्या हाँ हो रही है। करीबन 63 नए डायग्नोसिस आ रहे हैं, मतलब कि अलग अलग तरह के टेस्ट आ रहे हैं जिससे कि हम अर्ली डिटेक्ट कर पाएँ। 29 नई ड्रग्स आ रही है, ड्रग्स मतलब कि मेडिसिन आ रही है जिससे कि टीबी पे जल्दी इफेक्ट होगा। और 18 नई वैक्सीन आ रही है। एक वर्ड है वैक्सीन, एक वर्ड है ड्रग्स, इसको मेडिसिन बोलते हैं। ठीक है ना, इनमें डिफरेंस क्या होता है थोड़ा मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि हमने कोरोना में ना मेडिसिन नहीं ली थी, मेडिसिन तो नहीं ली थी ना अपन ने, हमने कोरोना वैक्सीन ली थी। ये पता है ना, कोरोना वैक्सीन ली थी। वैक्सीन मतलब कि कोरोना नहीं हुआ मुझे, उससे पहले ही मैंने दवाई ले ली ताकि मुझे कोरोना नहीं हो, इसको बोलते हैं वैक्सीन। समझ में आ गया। मुझे कोरोना नहीं हुआ तो भी मैंने एक इंजेक्शन लगवाया ताकि मुझे कोरोना हो ही ना, उसको बोलेंगे वैक्सीनेशन। तो मेडिसिन का मतलब क्या होता है? मेडिसिन का मतलब होता है मुझे बुखार हो गया, मुझे बुखार हो गया और अब मैंने इंजेक्शन लिया है, उसको बोलेंगे मेडिसिन या ड्रग। समझ में आ गया। मतलब कि वैक्सीन का मतलब होता है कि अभी आपको बीमारी नहीं है, लेकिन आपने पहले ही प्रिकॉशन ले लिया है, पहले इंजेक्शन ले लिया ताकि वो आपको बीमारी हो ही ना। और मेडिसिन में क्या होता है कि वो जैसे कि बुखार हो गई उसके बाद में मैं इलाज लेता हूँ। ठीक है, ड्रग समझ में आ गया, वैक्सीन भी समझ में आ गया। और टीबी का जो एलिमिनेशन है, टीबी को खत्म करना इतना डिफिकल्ट क्यों होता है? पहले तो प्रोग्रेस स्लो है। सही बात है, प्रोग्रेस स्लो है क्यों? क्योंकि फंडिंग बहुत कम है। करीबन $22 बिलियन चाहिए थे और अवेलेबल कितना है, 6 बिलियन। सेकंड क्या होगा, ड्रग रेजिस्टेंस बहुत राइजिंग हो रही है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो टीबी का जब भी वर्ड आएगा ना, तब ये ड्रग रेजिस्टेंस तो लिखना ही लिखना है। ड्रग रेजिस्टेंस मतलब वो समझ में आ गया ना, 90 दिन तक कोर्स लेना था, पर 70 दिन तक की कोर्स लिया। इससे क्या हुआ, टीबी का जो बैक्टीरिया था ना, वो स्ट्रॉन्ग हो गया, वो मरा ही नहीं और वो सीख भी गया कि किस तरह से बचना होता है। अब अगर वापस 90 डे वाला कोर्स लेंगे ना, तो ये टीबी का जो बैक्टीरिया था ये तो स्ट्रॉन्ग हो गया, तो अब ये वाला कोर्स काम नहीं करेगा। अब 180 डेज़ वाला काम करेगा, प्लस हमें हाई डोसेज भी लगाना पड़ेगा। समझ में आ गया। अब कोई 90 दिन ही गोली नहीं ले पा रहा है, तो 180 दिन तक कैसे लेगा? वो इरिटेट हो जाएगा लास्ट में और वो नहीं लेता। ये रियल प्रॉब्लम है। आपको लग रहा होगा मजाक है, ये रियल प्रॉब्लम है, इरिटेशन होना और टेबलेट बीच में छोड़ देना। वीक प्राइमरी हेल्थ केयर है। सही बात है भाई, इसमें टीबी होने पे ऑपरेशन तो हो नहीं रहे ना, नॉर्मल डॉक्टर होगा वो देख लेगा तो काम हो जाएगा। मतलब इसमें प्राइमरी हेल्थ केयर हो तो ही काम हो जाएगा ना। प्राइमरी हेल्थ का मतलब कि वो एक छोटा सा कमरा तुम्हें डॉक्टर साहब बैठते हैं, वो छोटा सा रूम है तो भी चल जाएगा, उनको मेडिसिन नहीं देनी। लेकिन वो भी इंडिया में जो प्राइमरी हेल्थ केयर है वो काफ़ी वीक है, फंडिंग की शॉर्टेज है, उससे रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत धीरे होता है और नई वैक्सीन वगैरह आना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। थैंक यू।